वेलकम माय न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों आज मैं आपको लेकर आया हूँ महादेव अस्पताल नया जो लगा है हमारे रानीवाड़ा में। तो आपको हमारे डॉक्टर साहब कांतिलाल जी से परिचय कराएंगे और उनके बारे में बताएंगे वो कौन कौन से बीमारी का इलाज करते हैं। तो दोस्तों ये घुटनों में जो कट कट की आवाज़ आना आम समस्या हो गई है दोस्तों। पहले तो अभी वो इलाज करेंगे सिर दर्द का और माइग्रेन, टीबी वगैरह, खांसी और जहरी मलेरिया दोस्तों। छाती के दर्द, अगर छाती दुखती हो तो डेंगू, टाइफाइड हो जाए तो ज़्यादा बुखार चढ़ने से दोस्तों टाइम हो जाए तो टाइफाइड होते हैं तो उनका भी इलाज किया जाता है। और बीपी भी लो अगर हाई हो तो भाई उनका भी इलाज किया जाता है दोस्तों। अगर शुगर हो तो, डायबिटीज़ हो तो, थायराइड जैसे पीलिया, लीवर का, पित्त की बीमारी, ऐसे आदि रोगों का भी इलाज किया जाएगा दोस्तों। गैस बनना, कब्ज होना अथवा एलर्जी होना, हृदय रोग जैसे बीमारी, दिमागी बुखार वगैरह, मिर्गी आना, लकवा होना, हाथ पैरों में सूनापन जैसे हमारे वो मारवाड़ी में राजस्थानी में कहते हैं कि बाटा सन्ना दोस्तों, उसका भी इलाज किया जाता है दोस्तों। वैसे भी तो ये घुटनों को भी इलाज किया जाता है दोस्तों। यहाँ पे तो अभी नया अस्पताल लगा है हमारे रानीवाड़ा में। अभी लेकर चलते हैं आपको नया अस्पताल में जो लगा है। नया अस्पताल इस तरह से लगा है दोस्तों। यहाँ पे है रानीवाड़ा हाई सेकेंडरी स्कूल के पीछे सरकारी अस्पताल के सामने दोस्तों। ये है दोस्तों हमारा महादेव क्लिनिक नया अस्पताल यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है दोस्तों। आप देख सकते हो ऊपर भी 2 रूम है, अभी इसकी सफाई हो रही है। तो महादेव क्लिनिक हॉस्पिटल यहाँ पे ऊपर 2 कमरे हैं, ये सीढ़ी है, 1 2 ये कमरा है। ये कंप्यूटर साहब हाथ मोटर, पानी की मोटर शुरू कर रहे हैं अभी। तो अभी हमारा नया अस्पताल यहाँ होगा महादेव क्लिनिक हॉस्पिटल। ये बाहर का व्यू ऐसा आएगा, यहाँ से आप देख सकते हो। मैं आपको ऊपर से पूरा नज़ारा दिखाऊंगा यहाँ से कैसा दिखता है रानीवाड़ा सिटी। ओ गॉड वाह, ये ग्राउंड स्कूल मैदान का ये सनराइज हो रहा है दोस्तों। ये आप देख सकते हो गुरु जैन मंदिर का नज़ारा, ये रोड का, यहाँ से आप सब कुछ देख पाओगे। कि आप देख सकते हो यहाँ से सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। खूबसूरत नज़ारा। ये हमारे पानी की टंकी है यहाँ पे, यहाँ से पानी नीचे की ओर जाएगा। ये टावर है हमारे, ये चंद्रमा है, मैं झूम करके आपको दिखाता हूँ। और ये राजकीय चिकित्सालय रानीवाड़ा अस्पताल नीचे की ओर, ये आप देख सकते हो। ये बहुत खूबसूरत नज़ारा। और यहाँ से नीचे की ओर ये है पहले हमारा रामदेव क्लिनिक, महादेव क्लिनिक अस्पताल वहाँ था। 2 वाइट गाड़ी खड़ी है वहाँ पे था, तो वहाँ से अभी यहाँ पे शिफ्ट कर दिया दोस्तों। तो दोस्तों ये था ऊपर का व्यू। अब चलते हैं नीचे की ओर, नीचे का रूम आपको दिखाएंगे। यहाँ पे दोस्तों दवाई रखी जाएगी। ये बिल्कुल खाने अभी खाली पड़े हैं। वीडियो बनाऊँ मस्त एक बार में। तो दोस्तों ये है हमारे हॉस्पिटल का नाम महादेव मेडिकल। यहाँ पे मेडिकल है और यहाँ पे है हमारा महादेव हॉस्पिटल। ये कितना बड़ा आप देख सकते हो। बेड यहाँ पे 15-20, ये हमारे कंप्यूटर साहब यहाँ खड़े हैं, आप देख सकते हो। ये
बहुत यहाँ पे बेड भी आराम, ये पंखे यहाँ पे लगेंगे, बहुत सुविधा है। यहाँ पे नया नया अभी यहाँ पे मुहूर्त किया गया, हवन किया गया। ये सरकारी अस्पताल के सामने ही है महादेव क्लिनिक हॉस्पिटल। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना। ये रानीवाड़ा का वीडियो है अस्पताल का।